मैं अदरक पानी हूँ। अगर सर्दी जल्दी लगती है तो मुझे पियो। मैं शरीर को गर्म रखता हूँ और फैट घटाने में मदद करता हूँ। मैं धनिया पानी हूँ। अगर शरीर ज्यादा गर्म रहता है तो मुझे पियो। मैं शरीर को ठंडक देता हूँ और संतुलन बनाता हूँ। मैं अजवाइन पानी हूँ। अगर गैस या भारीपन रहता है तो मुझे पियो। मैं पाचन सुधारता हूँ और पेट हल्का रखता हूँ। मैं चिया सीड पानी हूँ। अगर कमजोरी महसूस हो तो मुझे पियो। मैं ऊर्जा देता हूँ और भूख को संतुलित रखता हूँ। मैं जीरा पानी हूँ। अगर पाचन कमजोर है तो मुझे पियो। मैं गैस कम करता हूँ और वजन संतुलित रखता हूँ।